इस लड़िचके ने जैसे ही ये जादुई चश्मा पहना, इसे सड़ेचक पर चलता हुआ एक चींटा विशालकाय राक्षस की तरह दिखने लगा और तभी यहाँ हार्ले क्विन की एंट्री होती है, जो गलती से उस चींटे पर पैर रख देती है। ये देखकर लड़िचके के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि उसे लग रहा है कि हार्ले ने किसी दानव को कुचल दिया है। वो उसे बचाने के लिए पागलों की तरह भागता है, उसे धक्का देता है और यहाँ तक कि उसके सामने कार आने पर उसे अपनी जान पर खेलकर बचाता है। लेकिन जैसे ही वो चश्मा उतारता है, उसे अपनी गलती का एहसास होता है और असली ट्विस्ट तो तब आता है जब चश्मा दोबारा पहनने पर उसे पता चलता है कि हार्ले असल में कोई चॉकलेट नहीं, बल्कि उसी मरे हुए चींटे को मजे से खा रही है। अगर मजा आया तो सब्सक्राइब बटन दबाना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में।